अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। ये हमारा 10 मरले का प्रोजेक्ट है ओमेगा सिटी मुल्तान के अंदर। तो इसका काम ऑलमोस्ट ग्राउंड फ्लोर का चुनाइयों का काम ख़त्म हो चुका है। तो अब हम शटरिंग के मराहल में हैं। हमारा 10 मरले का ये प्रोजेक्ट है। इसमें 2 बेडरूम, एक ड्राइंग रूम, टीवी लॉन्ज और बिग गिराज हमने दिए। तो हमारा काम ऑलमोस्ट जो है ना ग्राउंड फ्लोर का कंप्लीट हो चुका है और अब हम शटरिंग के मराहल में हैं। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट 2-3 दिन के अंदर हमारी जो है ना शटरिंग कंप्लीट हो जाएगी और हमारा लेंटर हो जाएगा। और ये एज़ पर ड्राइंग, एज़ पर एलिवेशन हम लोगों ने इसको डिज़ाइन किए। तो बाकी आप हमारे काम की क्वालिटी, हमारे काम की फिनिशिंग वो आप लोग के सामने है। अगर किसी भाई ने अपना काम जो है ना हमसे करवाना है तो हमारे दिए गए नंबर पे हम लोग से कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी काम की क्वालिटी आप लोग के सामने है।